लड़की ने ध्यान से देखा तो पाया कि उसका क्रश एक पानी के भूत के नीचे दबा हुआ था। वह आदमी लगभग उसी के हाथों दम घुटकर मरने वाला था। शाओमेई ने तुरंत एक ताबीज कागज पानी के भूत पर चिपका दिया। अगले ही पल उसने उस छोटे भूत पर लगातार वार करना शुरू कर दिया। शक्तिशाली ताबीज के हमले से वह भूत दर्द से इधर उधर उछलने लगा। शाओमेई तुरंत अपनी दिशा बदलती रही ताकि वह भूत उसकी आंखों के सामने से भाग न सके। जब लड़की को लगा कि अब वह उसे पूरी तरह काबू में कर लेगी, तभी एक छोटी सी गलती से वह भूत खिड़की से भाग निकला। लोग अभी अपने डर से संभल भी नहीं पाए थे कि अचानक वही भूत फिर से वापस आ गया।